हेलो गाइस, आप देख रहे हैं बुट बजट के यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है ज़हीर। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो में लेके आया हूं, मैं इसमें वीडियो में दिखाऊंगा रंदा मशीन। अगर आपको जैसे रंदा मशीन जो हमारे लकड़ बनाने के लिए होती है तो वो कहां से खरीद सकते हैं, जैसे अपनी सस्ती होती है और जैसे कि आपको पुरानी भी लेनी होती है तो उसमें कितने पार्ट की कहां से जरूरत पड़ती है, कैसा लगता है, तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। एक प्लेनर मशीन जो होती है रंदा मशीन ब्लेड वाली, अगर आपको जैसे पुरानी खरीदनी है या नई भी खरीदनी है तो कहां से सस्ती मिलेगी, आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा मैं। कैसे खरीद सकते हैं और उसको किस तरीके से आप यूज कर सकते हैं अगर आपको कोई पुरानी मशीन मिलती है। आपको दिखाऊंगा, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा पूरी वीडियो देखना आज तक, आपको पता चलेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं जिसमें नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो वीडियो में बने रहे, वीडियो में पूरी जानकारी आपको मिलेगी। जैसे कि आप देख सकते हैं इस वीडियो में, अगर आपको जैसे रंदा मशीन खरीदनी है, आपके लिए बहुत ही यूजफुल है मशीन। अगर आपको जैसे रंदा पताम करना, आपकी जैसे चौखट दरवाजों का काम है, तो अगर आपको साइड का भी काम है तो बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, रंदा मशीन ले सकते हैं। अगर आपको खरीदनी है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये रंदा मशीन देखने, इसमें मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। ये रंदा मशीन कैसी है, इसमें आपको जैसे रंदा मशीन की जरूरत है, रिक्वायरमेंट है, तो आप इस मशीन को देख सकते हैं। अगर लेनी है तो आपको ये खरीद भी सकते हैं। तो ये देख रहे हैं अपना जैसे रंदा मशीन। अगर आपकी हम बात करें, हम जैसे इसमें कितना काम होता है, बाकी मैंने वीडियो बताया था पिछली वीडियो में। इसमें जैसे कि हम बात करें गेज की, गेज भी है इसमें, आप देख सकते हैं। और अपने ये देख रहे क्वालिटी इसकी, हम जब क्वालिटी की बात करते हैं तो क्वालिटी में बहुत बढ़िया है। गेज ऊपर अपना नीचे करने के लिए ये अपने हैंडल दे रखा, नीचे मोटर है। अगर आपको जैसे इसमें सारा सामान मिल रहा है इसके अंदर, जो मैं दिखा रहा हूँ वीडियो में जो देख रहे हो आप, वही सामान मिलेगा इसमें, अलग से एक्स्ट्रा कुछ नहीं है। आप देख सकते हैं इस वीडियो में। अगर हम बात करें, ये जैसे चैन कवर होता है तो चैन कवर की जैसे हमारी जो वेल्ड होती है उसके लिए कवर दे रखा है इधर से, जिसमें कि हमारा जो मशीन है तो उसके अंदर वो कवर रहते हैं। ये देख रहे हैं अपना, जैसे हम कटर की बात करें, कटर की ठली भी दे रखी है इसमें। अगर आपको जैसे गेज में लकड़ी निकालनी कितने साइज की निकल जाती है, तो इसमें आप देख सकते हैं इस वीडियो में। तो आप देख सकते हैं इसमें, अगर आपको जैसे रंदा पताम करना होता है, जैसे दिले बनाने होते हैं, तो साइड का काम बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो जाता है। अगर आपके पास दुकान है, दुकान के लिए भी बहुत काफ़ी यूज़ होती है। ये देखने काफ़ी मजबूत है मशीन। और इसमें आप देख सकते हैं ये रखी है, दूसरी मशीन हमारी चालू है। तो ये मशीन बिकाऊ, अगर आपको जैसे खरीदनी है तो इसको खरीद सकते हैं। ये देख सकते हैं अपना जैसे 30 से 35 हज़ार के समथिंग रेंज में आ जाती है मशीन। अगर आप इसी कंडीशन में लेते हो आप, ये अपना सर्विस करके अपनी चालू है मशीन, इसमें कोई भी पार्ट खराब नहीं है। आप देख सकते हैं ये मोटर लगी हुई है इसमें। अगर आपको जैसे मोटर की अलग से कुछ नहीं खरीदना, आपको जैसे मोटर है, मोटर भी आप ये लगा सकते हैं। सिर्फ इसमें आपको क्या खरीदना होगा, सिर्फ वेल्ड खरीदनी होगी जो हमारी चलेगी वेल्ड, जैसे गेज वाली हो गई। और उसमें जैसे ये अपना ऑन ऑफ का इसमें स्विच अपना जो दे रखा है इसमें, आप देख सकते हैं। ये पटरी भी अपने जो हमारे रंदा पताम जैसे रंदा करने के लिए होते हैं, नीचे गेज निकालने के लिए होता है, तो उसमें 8-9 इंची अपने इस तरीके की लकड़ी निकाल सकते हैं साइज में, अगर आपको जैसे निकालनी है। अगर आपको जैसे इसमें हम बात करें अपना जब पताम काटने की, तो पताम भी काट सकते हैं। अगर मोल्डिंग बनानी, मोल्डिंग भी बना सकते हैं। ये अपना देख रहे हैं इधर अपनी डाई वाई लगा के अपनी मोल्डिंग वोल्डिंग बना सकते हैं। जैसे कि हम कटर की बात करें, कटर भी अपने उसमें लगा के टल जहाँ पे भी एडजस्ट करना, वहाँ पे अपनी कटिंग कर सकते हैं। कितने साइज की आपको काटनी है, लकड़ी का साइज उस तरीके से अपना देख रहे हैं। ये ठल, इसमें लोहे की ठल आती है इसके अंदर। जैसे हम कटर की बात करें तो इसमें ये आपका जो सामान देख रहे हैं आप, ये सारा सामान मिलेगा। तो आपको ये मशीन खरीदनी है, इसमें 2 ब्लेड की जगह होती है, 2 ब्लेड आप लगा सकते हैं। अगर आपको जैसे इसमें लगाने 2 ब्लेड, तो 2 ब्लेड अपने लगा के अपनी लकड़ी, जो अपनी लकड़ी की पताम रंदा पताम कर सकते हैं। ये देख रहे हैं। इसके हम पटरे की बात करें, पटरे में इसमें आपके ऊपर नीचे करने का भी आता है। अगर आपको जैसे ऊपर नीचे करने पटरे, जो हमारा जैसे गेज बढ़ाना होता है, जैसे हमें लकड़ी के, जो हम बात करें लकड़ी कितनी कटनी चाहिए उस तरीके से हमें बढ़ाना होता है। ये आप देख रहे हैं इधर इंची टेप दे रखा है इसमें, साइज के हिसाब से कितने साइज की आपको लकड़ी बनानी है, तो उस तरीके से अपने साइज के हिसाब देख सकते हैं इसमें, और अपने उस हिसाब से बांध सकते हैं। साइड में अपने जैसे हैंडल दे रखा है, ये थोड़े से नट बोल्ट इसके टाइट होंगे, बाकी ठीक है मशीन। अगर आपको जैसे चलानी है मशीन तो बहुत ही अच्छी उमैया कंपनी की है। आप देख रहे हैं इसमें, ये उमैया कंपनी की है। इसकी हम बात करें, इसमें जो क्वालिटी होती है तो अच्छी क्वालिटी की होती है, अहमदाबाद की मशीन होती है। तो आप देख रहे हैं इसमें, जैसे कि आपको जैसे ज़रूरत है तो आप इसको खरीद सकते हैं। ये अपना जैसे हम बात करें 30 से 35 हज़ार के समथिंग रेंज में आ जाती है। अगर आपको लेनी है, 10 इंची ब्लेड वाली मशीन है। और हम इसकी ठल की बात करें, ठल इसकी जो होती है, जैसे लंबाई इसकी, मैं इसकी लंबाई की बात करूँ तो 45 इंची के आसपास इसमें हमारी लकड़ी का जो सीधी करने के लिए होती है, तो वो 45 इंची के आसपास हमारे साइज़ है। हम इसकी हाइट की बात करें तो ये हाइट तो आपकी मशीन की जितनी होती है, 34 इंची या 36 इंची, उस तरीके से 10 इंची की ब्लेड लग जाती है इसमें। आप देख रहे हैं इसमें, अगर आपको जैसे कम काम है, ज़्यादा काम है, तो उसके हिसाब से बहुत ही अच्छी रहती है। तो 10 इंची ब्लेड वाली आप यूज कर सकते हैं, ले सकते हैं। मैंने पिछली वीडियो में बताया था आपको मशीन कहाँ से खरीदनी चाहिए, तो आपको खरीदनी है तो इसी चैनल पे आके आप खरीद सकते हैं मशीन। ये अंदर से भी देख सकते हैं, अंदर से जैसे इसमें हम बात करें, जैसे कि आपको ऑयल डाल के अपना इसको यूज कर सकते हैं, इसको चला सकते हैं।
जैसे हम मोटर की बात करें, मोटर भी आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल यानी कि चालू मोटर है, और आप इसमें कुछ आपको एक्स्ट्रा कुछ खर्च नहीं करना, आपको इसमें सिर्फ ग्रीस तेल ही लगाना और अपना इसमें चालू हो जाएगा आपका मशीन। तो इस कंडीशन में आप देख सकते हैं, ऐसी कंडीशन में अगर आपको मशीन खरीदनी है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। कांटेक्ट नंबर जो मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर मैं आपका कॉल नहीं उठाता तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज सोच सकते हैं कि कुछ ऐसा टाइम होता है कि हम वहाँ कॉल नहीं उठा पाते। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे आपसे। आप अपना रखिए ख्याल। इस तरीके की वीडियो फिर लेकर आते हैं आपके लिए। थैंक यू फ्रेंड।